हेलो दोस्तों, मैं आप लोगों को एक शायरी सुनाने जा रहा हूँ, ज़रा गौर फरमाइएगा कि हर खुशी दिल के करीब नहीं होती, ये ज़िंदगी गमों से दूर नहीं होती। हर खुशी दिल के करीब नहीं होती, ये ज़िंदगी गमों से दूर नहीं होती। ए मेरे दोस्त, दोस्ती को हमेशा सलामत रखना। ए दोस्त, दोस्ती को हमेशा सलामत रखना। दोस्ती हर किसी के नसीब नहीं होती।